दोस्तों आज आपको बताते हैं कि प्लास्टिक की वॉशिंग मशीन का रोटर कैसे चेंज किया जाता है। इस वॉशिंग मशीन का रोटर लीक है तो आपको चेंज करने का तरीका बताते हैं। ये तो इसका होल खुला है। दोस्तों पहले हम तसल्ली करेंगे क्या इसका टब लीक तो नहीं है, वाकई रोटर लीक है। पहले इसकी तसल्ली करेंगे कहीं जहाँ से टब में सुराख तो नज़र ही नहीं आ रहा। तो इस वक्त टब तो कहीं लीक नज़र नहीं आ रहा, रोटर ही लीक है। तो अब मशीन को उल्टा करेंगे तो रोटर खोलेंगे। रोटर नीचे से खोला जाता है वॉशिंग मशीन उल्टा करके। दोस्तों वॉशिंग मशीन उल्टी कर ली है तो सबसे पहले इसका बेल्ट उतारेंगे। अब इसकी पुली खोलेंगे। पुली खोलने के बाद दोस्तों ये रोटर है, ये रोटर इसको खोलेंगे पैप रैच के साथ। ये मैं तो दोस्तों इसका रोटर खोल चुका, ये पैप रेच के साथ आप खोल सकते हैं। चल तो दोस्तों इसका रोटर बाहर आ चुका है। तो इस तरीके से आप वॉशिंग मशीन का रोटर निकाल सकते हैं। दोस्तों ये वॉशिंग मशीन का रोटर है, ये लीक है, इसको दोबारा चेंज करेंगे। तो दोस्तों ये नया रोटर है, अब इसमें चेंज करेंगे वॉशिंग मशीन में। और ये स्मद बॉन्ड है नीचे, ये जैन पर लगाएंगे।
बस ये वाशल रखेंगे। प्रेस के साथ दोबारा इसको टाइट करेंगे। पुली को दोबारा वापस अपनी जगह पर रोटर के शाफ्ट पर करेंगे। पुली का बोल्ट दोबारा कसेंगे। तो दोस्तों इस तरह आप प्लास्टिक की वॉशिंग मशीन का रोटर चेंज कर सकते हैं। फूल वापस अपनी जगह पे रख दिया। अब इसका बोल्ट टाइट करेंगे, बोल्ट को काबले को टाइट करेंगे।